जी, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाई, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। ये देखिए, जैसे कि हम आपके लिए लेके आए हैं, ये वॉशिंग मशीन की स्पीड कम हो तो क्या किया जाता है मेरे भाई। ये देखें कि ये इसका वॉशिंग मशीन की स्पीड कम हो तो इसमें कैपेसिटर डाला जाता है और इसकी स्पीड सेट हो जाती है। तो ये देखें कि हमारे पास ये इलेक्ट्रिशियन अहमद नाम का लड़का है, बहुत ही अच्छा इलेक्ट्रिशियन है और इसने छोटी सी उम्र में बहुत शोहरत हासिल की है। आप इसके लिए दुआ करें।